रहे कि आज जो है कि जबीर मांझी एक कोई साधारण व्यक्ति नहीं थे। जब थाना प्रभारी बुला करके वहां बिना बैठाया भी नहीं, और उसके बाद जाते के साथ जो है कि साले तुम लोग आ गए रे, तुम लोग गुंडा। आप बताइए कि हमारे इस राज्य को अलग करने में हम कितना लोग कुर्बानी दिए, हमारे पूर्वज कितना जान दे दिया, लेकिन आज कहां कहां से यहाँ पर दरोगा पुलिस के भर्ती हो गया और हमारे ही जो है कि वंशज को जो है हम ही लोग को गाली से बात किया जा रहा है। तो इसलिए साथियों, बहुत ज्यादा नहीं कहते हुए हमें ये कहना है कि आज लड़ाई की जो शुरुआत है, या लड़ाई हम लोग 19 तारीख तक अभी एक समय दिए हैं कि अभी तो एक प्रतिवाद मार्च करेंगे बलवंत दुबे के खिलाफ में। अगर यहाँ के जिला प्रशासन की तरफ से कोई कानूनी कार्रवाई उसके ऊपर नहीं होता है तो हम लोग 19 तारीख को घाटों घेरने के काम करेंगे, पूरा घाटों को अस्त व्यस्त करने के काम करेंगे। इसी आशा उम्मीद के साथ मैं अपनी बात को विराम करता हूँ। अभी बोल रहे हैं, ये तो अभी बाकी है, आगे अभी लड़ाई बाकी है। क्या आप लोग तैयार है ना? 19 तारीख के लिए अब आपके बीच में हमारे जगत माता हीरा जी, जिला सचिव कामरेड भुवनेश्वर जी और तमाम उपस्थित इस प्रतिरोध मार्च में तमाम उपस्थित साथियों को मैं जोहार करता हूं। साथियों, पीछे की घटना को ना कहते हुए जब हम लोगों ने FIR किया था, FIR दिया, उसका रिसीविंग भी मिल गया, तब भी कोई कार्रवाई नहीं करके ललन किस्कू का जो बेटा है राम कुमार किस्कू, वो बलवंत दुबे ठीक 5 बजेगा शाम और फोन करेगा कि तुम आओ। तभी बच्चा बोला कि सर हम कैसे जा पाएंगे, बहुत दूर है और अकेले तो जाएंगे नहीं। और जब वो फोन किया तब तक ही हम लोग को खबर देते रहा। जब ज़्यादा प्रेशर दिया तो फिर ये हम लोग को सूचना दिए, तब जयवीर जी, हम, पतिलाल जी और राम कुमार घाटों गए। एक बार तो मिलने के लिए बुला लिया और नहीं मिला, हम लोग को वहाँ से भगा दिया गया। हम लोग लौट रहे थे, साड़ूबेड़ा बाजार तक पहुँचे थे, फिर फोन करता है कि आइए। तब हम लोग जा कर के फिर लौट करके मिल लगे, चैम्बर में घुसे, वहाँ जयवीर जी थे, हम थे, पतिलाल जी थे और राम कुमार था, और एक लड़का बरजेश या कुछ नाम था जो पतिलाल जी के साथ था। बलवंत दुबे सीधे इस लड़का को गाली देता है कि बताओ साला तुमको आवेदन कौन लिख दिया था, मारेंगे साला दीवार में सट जाएगा। बकवास करने लगा। तब पतिलाल जी बोले कि सर सुनिए, बच्चा को क्यों डांट रहे हैं, हम लोग का भी बात सुना, थोड़ा सुना कीजिए। तो बोलता है कि तुम क्या सुनाएगा, तुम्हारा बात हम क्यों सुनेंगे। इसी बीच में जयवीर जी बोले कि आपको जो करने के लिए दिया गया है आप करते हैं या नहीं करते हैं, नहीं तो हम लोग चलते हैं। जयवीर जी एक बात बोले कि लाश जलाया नहीं गया है, दफनाया गया है, उसका फिर से पोस्टमार्टम होगा। इसी में आग बबूला हुआ और डंडा उठाया और जयवीर जी पर डंडा चलाया। डंडा ऊपर में लगा तो डंडा टूट गया। वैसे फिर जयवीर जी को पीछे से कॉलर पकड़ करके मुंह में फैट चला दिया। उसके बाद लॉकअप में ले गया और लॉकअप में ले जाने के बाद जयवीर जी के साथ खूब फैट से उनको मारा और हम लोग को, सब लोग को धकिया करके बाहर कर दिया गया। तो ये तो बलवंत दुबे का ही कारनामा है। अभी जो हम लोग प्रतिरोध मार्च जो निकाले हैं, अभी रामगढ़ का जो जिला प्रशासन है, यदि हम लोगों की बातों को नहीं सुनती है, बलवंत दुबे पर कार्रवाई नहीं होती है, तब हम लोग 19 तारीख को पूरे घाटों को घेरने का काम करेंगे, थाना घेरेंगे और उसके बाद आगे का और कार्यक्रम तय होगा। तो मैं एक जानकारी के लिहाज से बात कर रहा था। हम लोगों को ये
सिर्फ जयवीर को ही नहीं मारा, सिर्फ जयवीर मैंने आदिवासी ही नहीं है, वो माले के नेता भी है, हर समय जनता से जुड़े हुए रहते हैं। इसलिए हम तमाम आदिवासियों से कहना चाहूँगा कि एक संथाल आदिवासी ही नहीं, हम जितने आदिवासी हैं सबको एकजुट होना होगा, तब आपको कहीं कोई बैठने के लिए जगह मिल सकती है, नहीं तो आप कहीं बैठ भी नहीं सकते हैं, ना किसी के साथ एक साथ शब्द बोल सकते हैं। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी बात को विराम देता हूँ। सभी साथियों को जोहार। जिस दिन जयवीर के साथ दुर्व्यवहार किया, जिस दिन मारपीट किया, जैसे ही लोगों को पता चला वो सब लोग जमा होने लगा और घाटो थाना की ओर जैसे ही बढ़ने लगा तो थाना प्रभारी ने जयवीर से पकड़ के माफ़ी मांगा और बोला कि जयवीर जी माफ़ कर दीजिए, गलती हो गई। तो आप सभी लोग जानते हैं ये बात नहीं है, माफ़ी मांगना उसकी एक चालाकी, एक चतुराई था कि आगे इस तरह का आंदोलन ना करे, क्योंकि ये चाहता था कि उस केस को रफा दफा करे और रफा दफा करने के लिए इस तरीके के दबाव वो थाना प्रभारी डाल देते। थाना का काम है कि अगर कोई भी आवेदन आपको पड़ा है, तुम कौन है कि आवेदन वापस लो? क्या है? तुम जज है, कलेक्टर है, क्या है? ये थाना प्रभारी का, ये थाना में गुंडा और वहाँ रंगदार लोगों का जो जमौड़ा है, ये उसकी दबंगई था कि ये लोग आदिवासी लोग क्या करेंगे, हम इसको एक बार डांट देंगे तो अपना आवेदन वापस ले लेंगे। यही था उनकी रोक और यही वो गलती करवाई थी। और हम आप सभी लोग जानते हैं कि यह थाना प्रभारी इसके बाद भी जब हम लोग 3 तारीख के जब हम लोग लाठी मार्च निकाले तो अपने छुट भैया, अपने चमचा, अपने गुंडा, अपने गमछा, अपने बेलचा सबको भेजे कि भाई हम माफ़ी मांगने के लिए तैयार है, हम माफ़ी भी मांगे हैं, भाई इस तरह का आंदोलन ना करें। तो हम लोगों ने कहा कि भाई आप सबसे पहले FIR दर्ज करो और FIR दर्ज करके उसकी गिरफ्तार करो। अगर आप नहीं करेंगे तो माफ़ी सिर्फ पैसा, क्योंकि वो उन्होंने पैसा काफ़ी अगले से ले चुका। तो यही बात साथी, ये थाना का रोबाब, उसकी गुंडागर्दी, यही बात आज हम लोग प्रतिरोध में आए हैं। और हमारे भी छात्र युवा नौजवान तेज तरार साथी अब आपके बीच में RYA का राज्य सचिव हम अविनाश जी से आमंत्रित करेंगे कि वो आए और लोगों को संबोधित करें। साथियों, सबसे पहले तो आप सभी साथी जो इस दोपहरी में पूरे जिले भर से चल करके आए हैं और साथी जयवीर हांसदा के साथ जो घटना हुआ है, साथी ललन किस्कू के साथ जो घटना हुआ है, उस घटना का न्याय मांगने के लिए खड़े हैं मजबूती से। तो मैं सबसे पहले आप तमाम साथियों को RYA की तरफ से, इंकलाबी नौजवान सभा की तरफ से क्रांतिकारी अभिवादन करता हूं, इंकलाबी सलाम करता हूं, लाल सलाम करता हूं। साथियों, यह जो घटना है तमाम साथी बता चुके हैं। ये घटना सिर्फ ये घटना नहीं है कि साथी जयवीर को RYA के राज्य के सचिव हैं, राज्य के बड़े नेता हैं, चुनाव लड़ते हैं इस इलाके से, मांडू के इलाके से, भाकपा माले से, कोई अनजान चेहरा नहीं है। उनको थाने में बुला के मारता है तो अनजाने में नहीं मारता है, अनजाने में बदतमीजी नहीं करता है। उनको आदिवासी होने का गाली देता है तो अनजाने में नहीं देता है। ये जो गाली देता है, ये जो मारपीट करता है, ये जानबूझ के करता है, ये प्रवृत्ति है उसकी, ये मानसिकता है उसकी। ये जातिवादी मानसिकता है जो बलवंत दुबे की मानसिकता है, ये जातिवादी मानसिकता है जो ब्राह्मणवादी मानसिकता है, ये जातिवादी मानसिकता है जो हिंदुत्व राजनीति की मानसिकता है, ये जातिवादी मानसिकता है जो भाजपा की मानसिकता है, जिसके खिलाफ पूरे देश भर में, पूरे राज्य भर में, तमाम जिलों में भाकपा माले, इंकलाबी नौजवान सभा, आदिवासी संघर्ष मोर्चा आंदोलन कर रही है। और उसी जातिवादी मानसिकता का नतीजा है कि हमारे साथ
साथी के साथ थाने में मारपीट किया जाता है। उनसे मारपीट करने के बाद